वेलकम टू माय ब्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हो अच्छे होंगे। तो गाइस देख सकते हैं आज यहाँ कंक्रीट स्टार्ट हो गया है और कुछ पड़ भी गया है। तो गाइस यहाँ 5-6 इंची कंक्रीट हो रहा है लगभग, क्योंकि इसके ऊपर टंकी हाइट किया जाएगा, टंकी बनेगा। और सारे मिस्त्री अभी देखो नीचे गए थे नाश्ता करने के लिए, नाश्ता करके आ रहे हैं। तो गाइस हमारा ब्लॉग अगर अच्छा लगता हो आपको तो सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि अभी छोटे क्रिएटर्स हैं तो सपोर्ट नहीं करेंगे तो आगे कैसे बढ़ेंगे गाइस। इसलिए आप लोगों से कहना है कि आप लोग सपोर्ट कीजिए। वहाँ पे देख सकते हो कंक्रीट मशीन चल रही है और लेबर सब काम पे लगे हैं, अभी नाश्ता वास्ता करके आ रहे हैं। तो गाइस ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें हमें, ताकि इससे भी अच्छी वीडियो आपको देता रहूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। और व्यू बहुत ही अच्छा है यहाँ, बहुत ही ऊंचाई पे हैं।